हेलो बच्चों, आज हम A फॉर एप्पल, B फॉर बॉल, C फॉर कैट, D फॉर डॉग, E फॉर एलिफेंट, F फॉर फिश, G फॉर ग्रेप्स, H फॉर हैन, ये सभी अल्फ़ाबेट सीखेंगे। सबसे पहले येलो कलर A फॉर एप्पल, A फॉर एप्पल। फिर है बी फॉर बॉल, बी फॉर बॉल, येलो कलर। फिर है ऑरेंज कलर सी फॉर कैट, सी फॉर कैट। फिर है डी फॉर डॉग, डी फॉर डॉग, ऑरेंज कलर। फिर है स्काई ब्लू कलर ई फॉर एलिफेंट, ई फॉर एलिफेंट, ई। फिर है एफ फॉर फिश, स्काई ब्लू कलर। फिर है लाइट ग्रीन कलर जी फॉर ग्रेप्स, जी फॉर ग्रेप्स। फिर है एच फॉर हैन, एच फॉर हैन, लाइट ग्रीन कलर।